हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल कल्प गेमिंग कंप्यूटर्स। आज अपन ने पीसी बिल्ड किया है 61,000 का ऑल इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी के साथ। और इसमें अपन ने कंपोनेंट्स के बारे में बात करें तो अपन ने सीपीयू यूज किया है, आईफाई की तरफ से आता है 13400F सीपीयू। और इसमें बोर्ड अपन ने पेयर के गीगाबाइट की तरफ से आता है V70MH DDR5 बोर्ड है। और इसमें अपन ने रैम अपन ने यूज किया 16 GB की लैंसर DDR5 रैम। और इसमें अपन ने एसएसडी यूज किया है 512 GB की क्रूशियल V3 SSD। और इसमें ग्राफिक कार्ड अपन ने यूज किया है 4060 Asus Dual OC वर्जन। और इसमें अपन ने एसएमपीएस यूज किया है, कूलर मास्टर की तरफ से आता है 550 80+ ब्रॉन्ज एसएमपीएस। और इसमें 4 फैंस ARGB कैबिनेट भी यूज किया है जो कि व्हाइट एडिशन के साथ है। और इसकी टोटल पीसी बिल्ड की कॉस्टिंग है 61,000 ऑल इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी। ऑल ओवर इंडिया सीओडी अवेलेबल भी है। थैंक यू सो मच।